हर दिन गिला है मेरी मोहब्बत का कैसा सिला है। क्या बात है तारा, क्या सोच रही हैं? ज़ैनब, पापा चाहते हैं हम राहा को सब कुछ बता दें। मुझे नहीं लगता वो ये सब कुछ सह पाएगी। वो जितनी बहादुर सही, जितनी भी मजबूत देखने में लगे, लेकिन अंदर से वो एक मोम की गुड़िया है। मेरी बच्ची कहीं बिखर ना जाए। ये जो रिश्ते उसने अपने इर्द गिर्द हसार की तरह समझ रखे हैं, इस एक हरकत की वजह से कहीं उसका एतबार चूर चूर ना हो जाए। लेकिन तारा, बताना तो होगा ना। और हमारी राह बहुत समझदार है, समझ जाएगी। अगर बड़े साहब और अदील साहब मिलकर समझाएंगे ना, तो वो वाकई समझ जाएगी। लेकिन अगर उसे कहीं बाहर से पता चला किसी और तरीके से, तो शायद एक बात पूछूं आपसे, बुरा तो नहीं मनाएंगी? पूछे। राहा आपसे तो मान जाएगी, लेकिन शायद अपने बाप को कभी माफ ना कर सके, क्योंकि इतने अरसे में उसने मुझसे आपके बारे में तो बारहा पूछा, लेकिन अपने बाप के बारे में नहीं। क्या कभी उसके वालिद ने उसके बारे में पूछा? कब देखा उसके बाप ने उसे? उसने तो देखना गवारा भी नहीं किया। कितनी तड़पी थी मैं कि एक बार अपनी बेटी को देख ले, लेकिन नहीं, मुझे देखता रहा और फिर अंदर चला गया। तारा, क्या इतने अरसे में कभी उन लोगों से आपकी मुलाकात हुई? अपनी माँ और अपनी बीवी के साथ पता नहीं कहाँ है वो। पता नहीं है भी या मुझे कुछ नहीं मालूम। अरमान के ददियाल वालों ने कभी राब्ता किया आपसे? नहीं तारा, जैसे कभी राहा को उसके वालिद ने नहीं देखा था, वैसे ही अरमान को भी मेरे शौहर नहीं देख सके। बल्कि वो तो कहते थे कि अपने झूठ की वजह से मैं अपने बच्चे को नहीं देख पाऊंगा। मेरे ससुराल वाले मेरे शौहर के मरने के बाद शायद मुल्क छोड़कर चले गए थे। कभी कोई राब्ता ही नहीं हुआ और मैं आपकी पनाह में आ गई। बताया तो था मैंने आपको जब मैं अरमान को लेकर यहाँ आई थी। अगर उन लोगों ने आपको कभी तलाश किया होता तो क्या आप अरमान को उन्हें दे देती? कभी भी नहीं, ऐसा कभी नहीं हो सकता तारा। मेरे जीने का एक वाहिद वही तो सहारा है, उसे देख देख के तो जीती हूं मैं। बहुत जालिम शौहर था आपका, बीमारी में भी आपको धोखा दे गया। कोई बात नहीं, लेकिन बेटे की सूरत में मुझे जीने का सहारा दे गया। रिश्ते चाहे दिल के ही हों, लेकिन जब चले जाते हैं तो उसे दफना देने में ही आफियत रखी है कुदरत ने। मैंने भी सबको अपने सारे जज्बों समेत दफना दिया और माफ कर दिया। आपका बहुत ज़र्फ है ज़ैनब।